डॉली की आवाज है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में वेलकम। वीडियो में बहुत मजा आने लगा। एंड तक वीडियो देखने लगे। हाँ, हम कैसे चैलेंज करेंगे? हाँ, वो चैलेंज ये होगा कि आपको ना मुख्तलिफ आवाजें सुनाएंगे आपको, तो वो आपने गैस करना। हाँ, साउंड सुनाएंगे, तो आपने गैस करना है कि भी ये कौन सी किस चीज की साउंड है। ओके। और अगर आप जो है वो सही गैस करोगे तो आपको 1 स्टार मिलेगा एक बार, जब आप दूसरी भी गैस सही कर लोगे तो 2 स्टार हो जाएंगे, और अगर आपने गलत बताया तो आपका 1 स्टार माइनस हो जाएगा। ठीक, एक्टिव होके बैठ जाते हैं। अच्छा जी, अब हम एक साउंड प्ले करेंगे और अली माउस बताएगा कि भी ये किस चीज की साउंड है। ओके ओके। मुझे बताओ कैसी साउंड है ये? कैसी करने की? कैसी करने की है? मेरे कान में करो ना। क्या हो रही है ये? साइड से हो रही है। कैसे? बारिश हो रही है। बेबी को कितने स्टार मिल गए? 1 स्टार। पहला स्टार मिल गया। चलिए जी, अब नेक्स्ट साउंड देखते हैं। चलिए अब सेकंड साउंड। अब सेकंड साउंड आपको सुनाते हैं। अब आपने बताना है किसकी साउंड है ये। शेर की। ये तो आपने बहुत ही गैस कर दिया। शेर की आवाज है। अब थर्ड साउंड बताएंगे अब अली मावज। ठीक है, अब देखते हैं क्या गैस कर सकते हैं अली मावज के नहीं होते। चलो, बिल्ली की आवाज है। इजी है, इसलिए आपको पता चल जा रहा है। बिल्ली की आवाज है। अच्छा, चलो जी। अब कैसे बिल्ली की आवाज होती? अब एक और साउंड आपको सुनाते हैं। 3 स्टार्स ओके, होते हैं। रेडी हो आप? जी मैं रेडी हूँ। चलो जी। मुर्गी की आवाज है। जबरदस्त। बाहर में से। बाहर में से सुनने ही पहले आपने कहा सुनी। उसे गैस करते हैं कि नहीं। रेडी? रेडी। बकरे की आवाज है। बकरे की आवाज है। बता दो। डॉली की आवाज है। किसकी आवाज? जोर से सुनो। बता दो। नहीं पता चल रहा बेबी को। बकरे से मिलता जुलता है कुछ? बता दे। ईद पर हम उसकी कुर्बानी भी करते हैं। बकरा। नहीं सोचो। अब बताओ। मैं भी बताओ, चीटिंग हो जाएगी। आप बताओ, आप चैलेंज कर रहे हो। फिर आप हार जाओगे। 1 स्टार कम हो जाएगा। 1 स्टार कम हो जाएगा। मुझे तो दिखा दो। नहीं दिखाऊंगा, ये तो आपने कैसे करना है। गली में बकरे थे, क्या? बड़ा बड़ी। या तो समझ आ गया, आप तो जो ना वो बच गए। 4 स्टार थे। ये डॉगी की आवाज है। चलिए अब सारे एनिमल्स विन कर लिए। 6। खाने की। खाने क्या खा रहे की। कोको नहीं खा रहा, कुछ और खा रहा। चीज। जबरदस्त। चिप्स खा रहे। खाने की आवाज है। वाह, बेबी के कितने स्टार्स हो गए? बेबी तो बड़ा 7 स्टार्स। पानी की आवाज। क्या कर रहे हैं पानी को? पी रहे। आपने
गाड़ी क्या कर रही है? नहीं, ये कैसे आवाज आती है? क्या करती है गाड़ी? तो ऐसी आवाज ब्रेक आती है। ब्रेक ब्रेक लगा रही है। लास्ट है जो ना, वो क्या बेबी गेस कर पाएगा कि नहीं? लास्ट वाला रेलगाड़ी की आवाज। बेबी ने 10 के 10 जो है ना वो विन कर ली। स्टार तो आपको जो है ना वो वीडियो पे मिलेंगे, आप देखें आपके फैन आपको जो है ना वो स्टार देते हैं कि नहीं देते। बाकी पिज्जा आपको मैं खिला दूंगा अगर आपको बिना रुआ मैं।